आज हम पढ़ेंगे 5 बेस्ट मेडिसिन कोल्ड फीवर और कफ के बारे में। तो 5 बेस्ट मेडिसिन फॉर कोल्ड फीवर एंड कफ। पहला हमारा आता है सिनेरिस्ट टेबलेट। जो सिनेरिस्ट टेबलेट होता है इसमें जो कंटेन होता है पैरासीटामोल 500 mg होता है। उसका यूजेज होता है यूज फॉर द फीवर, कोल्ड, रनिंग नोज, नाक बंद हो जाता है, आँखों से पानी आती है, बुखार होता है, तब हम सिनेरिस्ट टेबलेट का यूज करते हैं। दूसरा आता है हमारा टोरिक्स टेबलेट। तीसरा आता है हमारा टेस्टोन कोल्ड टेबलेट और चौथा हमारा आता है फेवरोक्स प्लस टेबलेट और पांचवा होता है विक्स एक्शन 500 mg टेबलेट। ये जो हमारे 5 बेस्ट मेडिसिन है कोल्ड फीवर और कफ के, ये जब हमें सर्दी जुकाम आता है तब इसका यूज करते हैं। थैंक यू।